Hello students, chapter 5 sound of vowel A. Now read. जब कोई भी स्पेलिंग में पीछे ई आता है तो वो मैजिक ई होता है। ई खुद साइलेंट हो जाता है और आगे आए हुए वॉवल को अपना नेम दे देता है। ए का नेम क्या होता है? ए का साउंड क्या होता है? ए। लेकिन हमको ए नहीं बोलना है, ए बोलना है। इसको रीड करेंगे ड ए ट डेट ल ए ट लेट। इसमें भी ई साउंड, ई साइलेंट एंड ए का नेम आया ए। सभी में ई साइलेंट हो जाएगा। ओके, अब इसको पढ़ेंगे ल ए ट लेट। पी और एल दोनों एक साथ ब्लेंड हो रहे हैं तो दोनों की एक साथ आवाज आएगी प्ल। ए ट प्लेट। एस और एल ब्लेंड हो रहे हैं तो एक साथ आवाज आएगी स्ल ए ट स्लेट। नाउ दिस साइड ई इज मैजिक ई। नाउ ई इज साइलेंट। ई खुद क्या हो गया? साइलेंट हो गया और उसने आगे आने वाले वॉवल पे मैजिक करके उसको उसका नाम दे दिया। नेम क्या है ए का? ए। नाउ रीड ग ए ट गेट। सी और आर ब्लेंड हो रहे हैं तो दोनों को एक साथ बोलेंगे क्र ए ट क्रेट। एस और के ब्लेंड हो रहे हैं स्क ए ट स्केट। स और ट ब्लेंड हो रहे हैं एस और टी तो बोलेंगे स्ट स्ट ए ट स्टेट। नाउ you also practice at home. Okay.